إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. محرم الحرام کا مہینہ ہمارے درمیان ہے. گزشتہ دو جمعوں میں سنہ ہجری کی تاریخ اور اہمیت اور محرم الحرام میں مسلم معاشرے میں رائج بدعات و خرافات کا ذکر میں نے کیا تھا. اس مہینے میں ایک بہت ہی خراب صورتحال سامنے آتی ہے جو خراب بھی ہے اور تکلیف دہ بھی ہے. وہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانثار صحابہ کرام پر تنقید اور ان کو برا بھلا کہنا اور ایسے ایسے الفاظ ان کی شان میں استعمال کرنا جو ایک عام آدمی کے لیے بھی کہنا مناسب نہیں ہوتے. ایک طبقہ ہے جو مستقل اس کام کو دینی خدمت سمجھ کے کر رہا ہے اور اہل سنت والجماعت میں بھی ایسے بعض افراد ہیں اور بعض مولوی نما جاہل ہیں جو اس طرح کی باتیں منبروں سے کرتے ہیں. میں نے قرآن مجید کی جو آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے یہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 100 ہے. اس میں اللہ رب العالمین نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے تین طبقات کا ذکر کیا ہے. فرمائے والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار. انصار اور مہاجرین میں سے جو لوگ شروع ہی میں ایمان لے آئے سابقون الاولون ہیں، پہلے ایمان لانے والوں میں ہیں. انصار کا ذکر کیا ہے، مہاجرین کا ذکر کیا ہے. اس کے بعد تیسری جماعت ہے والذین اتبعوہم بإحسان، اور وہ لوگ جنہوں نے اچھے انداز میں انصار و مہاجرین کے راستے کو اختیار کیا، ان کی پیروی کی. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو چکا اور وہ اللہ سے راضی ہے. اللہ نے ان کے لیے ایسی جنتیں تیار کی ہوئی ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، جن میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ حقیقت میں بڑی کامیابی ہے. انصار و مہاجرین،
मुहाजिर उस सहाबी को कहते हैं जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और बाद में मक्के से मदीना के लिए हिजरत की, अपने वतन को, अपने ख़ानदान को, अपने कारोबार को, अपनी ज़मीन व जायदाद को सब कुछ छोड़कर अल्लाह ताला के दीन के लिए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के लिए सब कुछ छोड़ दिया और मदीने में आकर सुकूनत इख्तियार की। उन्हें मुहाजिरीन कहते हैं, हिजरत करने वाले। अंसार मदीना के वो मुसलमान हैं जिन्होंने मक्के से आने वाले लोगों की मदद की, उनको रहने के लिए घर दिया, पैसा दिया, कारोबार दिया, हत्ता के अपनी बीवियों को तलाक देकर उनसे निकाह कराए। अंसार सहाबा की जो कुर्बानियां हैं और जो मुहाजिरीन की इमदाद है वो बेमिसाल है, कयामत तक उसकी मिसाल मिलना मुश्किल है। फिर वो लोग हैं जो इनके बाद इनकी पैरवी करने वाले हैं, इनके रास्ते को इख्तियार करने वाले हैं। जिस तरह इन लोगों ने इस्लाम कबूल किया इसी तरह इस्लाम कबूल करने वाले हैं। जिस तरह अंसार और मुहाजिरीन ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा की, आपसे मोहब्बत की, अल्लाह के दीन के लिए जान माल की कुर्बानियाँ दी, इसी तरह उन लोगों ने भी जो उनके मुत्तबईन हैं। अल्लाह ताला फरमाता है इन तीनों तबकात के लिए, मुहाजिरीन के लिए भी, अंसार के लिए भी और उनके रास्ते पर चलने वाले लोगों के लिए भी, कि रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ुआन, अल्लाह ताला हमसे राजी हो चुका और वो अल्लाह से राजी। इस आयत में सहाबा इकराम के मकाम का जिक्र है, उनकी मर्तबत का जिक्र है और उनकी फजीलत का जिक्र है। तो यह आयत वाज़ेह है, नस्से सरी है सहाबा इकराम की फजीलत के सिलसिले में, उनके मकाम के सिलसिले में। सहाबी किसे कहते हैं? इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी में सहाबी की तारीफ इन अल्फाज में बयान की है, वमन सहिबन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव रआहु मिनल मुस्लिमीन फहुव मिन असहाबी। यानी जिस शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा इस हालत में कि वो मुसलमान है, तो फहुव मिन असहाबी, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा में से है। अल्लामा हाफिज़ इब्न हजर अस्कलानी रहमहुल्लाह सहाबी की तारीफ में फरमाते हैं कि वह मन लकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुमिनन मुमिनम बिही व माता अलल इस्लाम। सहाबी वो है जिसने हालत इस्लाम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की और इस्लाम ही पर उसकी मौत हुई है, वो सहाबी की तारीफ में आता है जिसने हालत इस्लाम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की और इस्लाम ही पर उसकी मौत वाक़ई हुई। सूरह तौबा की आयत नंबर 100 के बाद 101 में अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन का जिक्र किया है। मुनाफिक उस आदमी को कहते हैं कि जिसके दिल में कुफ्र हो, इसियान और गुनाह और बुराइयां हो और बज़ाहिर उसकी ज़बान पर इस्लाम हो, ज़बान से वो कहता हो कि मैं मुसलमान हूँ और मैं अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत करता हूँ, लेकिन उसके दिल में कुफ्र है, बुग्ज़ है इस्लाम से और मुसलमानों से। अल्लाह ताला ने फरमाया मुमिन मुमिन मन हवलकुम मिन अलआराब मुनाफिकून मुमिन अहलिल मदीनति मरदू अलन निफाक ला तअलमहुम नहनु नअलमहुम सनुअद्दिबुहुम मर्रतैन थुम्मा युरद्दून इला अज़ाबिन अज़ीम। अल्लाह ताला फरमाता है इस आयत में, और कुछ तुम्हारे इर्द गिर्द, तुम्हारे आसपास मदीना के अतराफ में कुछ देहाती हैं उनमें मुनाफिक लोग हैं, और कुछ मदीना में भी मुनाफिक बसते हैं,
और ये लोग निफाक के मर्ज में माहिर हो गए हैं, निफाक का मर्ज इनमें बढ़ रहा है। अल्लाह ताला इनको दुगना अजाब देगा और अनकरीब ये बड़े अजाब में मुब्तला किए जाएंगे। 101 में मुनाफिकीन का जिक्र है। कोई मुनाफिक सहाबी नहीं हो सकता, इसको याद रखिए। कोई मुनाफिक जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में था या थे, उनमें से कोई भी सहाबी नहीं हो सकता। और इसी तरह मुनाफिकीन के लिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में दूसरे मकामात पर भी उनकी मजम्मत की है और उनका जिक्र बहुत ही इस अंदाज में किया है कि वो जहन्नमी हैं और जहन्नम के निचले तबके में उनका उनको दाखिल किया जाएगा। इन्नल मुनाफिकीन फिद दर्किल असफली मिनन नार, आयत नंबर 102 इसी सूरह तौबा की, इसमें फरमाया गया वा आखरूना तरफू बिदुनूबिहिम खलतु अमलन सालिहा व आखरा सय्यिआ असल्लाहु अन यतूबा अलैहिम इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। और कुछ लोग वो हैं, यानी सहाबे किराम के एक तबके का जिक्र, कुछ लोगों का जिक्र इस आयत में किया गया जिन्होंने अपनी कोताहियों का इकरार किया, उन्होंने मिले जुले अमल किए, अच्छे भी और बुरे भी। उम्मीद है कि अल्लाह ताला उनकी तौबा कबूल कर लेगा। यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन बड़ा मेहरबान और माफ फरमाने वाला है। इस आयत में ये बात बयान की गई है कि सहाबा मासूम नहीं है, खता से पाक नहीं है, बशरी तकाजों के तहत उनसे खता का सुदूर हो सकता है। इस्मत सिर्फ अंबिया के लिए खास है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपसे पहले जो अंबिया गुजरे हैं सब मासूम थे। नबी की हिफाजत अल्लाह ताला फरमाता है और उससे गुनाह का इर्तिकाब नहीं होता है, अल्लाह उसकी हिफाजत फरमाता रहता है। नबी के अलावा किसी से भी खता का इम्कान है, इसलिए सहाबा कराम का जहां हम एहतराम करते हैं, उनकी तकरीम करते हैं, उनसे दिली मोहब्बत रखते हैं, दिली अकीदत रखते हैं, उसी के साथ हम उन्हें मासूम नहीं मानते। यह आयत इस बात की दलील है। तो कहा जा रहा है कि कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपनी कोताहियों का इकरार कर लिया है। और ये कोताहियां क्या हैं? ये इस तरह की कोताहियां हैं कि किसी गजबे का ऐलान हुआ और कुछ लोग उस गजबे में शरीक नहीं हुए, बावजूद ऐलान के, बावजूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलाने के, ये खता। इसी तरह कुछ ऐसे लोग भी हैं सहाबा किराम में कि जैसे गजवा उहद हुआ, उहद में छोटी सी एक जमात को एक मकाम पर खड़ा कर दिया गया, एक छोटी सी पहाड़ी पर, ताकि यहां से हिलना नहीं, हटना नहीं, कुछ भी हो जाए। जब मुसलमानों को कामयाबी हुई और उन्हें कामयाबी नजर आई तो लोग वहां से हट गए। इस अंदाज की खताएं सहाबे किराम से सरजद हुई हैं। तो ये सब बशरी तकाजे हैं। अल्लाह फरमाता है कि अनकरीब हम उनकी तौबा कबूल कर लेंगे। इसी मजमून को अगर हम सूरह आले इमरान में देखें तो अल्लाह ताला ने गज़वे उहद का खास तौर पर जिक्र किया और जिक्र करने के बाद फरमा दिया कि वलकद आफा अनकुम वल्लाहु ज़ू फ़ज़लिन अलल मुमिनीन, और यकीनन वो तुम्हें माफ कर चुका है, अल्लाह ताला तुम्हें माफ कर चुका है। वो सहाबा किराम जिनसे खताएं हुई, जिनसे कुछ कमजोरियों का सुदूर हुआ, उन्होंने एतराफ भी किया और अल्लाह ताला ने उनको माफ भी कर दिया। ये क्वालिटी है सहाबा किराम की कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी के अस्हाब को
उनके ईमान में इस्तकामत की वजह से, उनके इखलास की वजह से, उनके इस्लाम पर कुर्बान होने की वजह से और अपने जान माल को इस्लाम पर कुर्बान करने की नियत की वजह से अल्लाह ताला ने उनको माफ फरमा दिया। फरमाया वलकद आफा अनकुम, अल्लाह ताला ने तुम्हें माफ कर दिया है। इसी सूरह आले इमरान में एक और आयत है जिसमें अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया है इन्नल्लज़ीना तवल्लव मिनकुम यौमल तकल जमान इन्नमस्तज़ल्लहुम शैतान बिबादी मा कसबू वलकद अफल्लाहु अनहुम इन्नल्लाह गफूरुन हलीम। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला फरमाता है तुम में से जिन लोगों ने उस दिन पीठ दिखाई जिस दिन दोनों जमातों की मुठभेड़ हो गई, गज़वा उहद का जिक्र है, जिस दिन दो जमातों में मुठभेड़ हो गई तो उनमें जिन लोगों ने पीठ दिखाई ये लोग अपने बाज आमाल की वजह से शैतान के फुसलाने और बहकावे में आ गए, यकीन जानो कि अल्लाह ने उन्हें माफ कर दिया है। अल्लाह अकबर। ये सहाबा की शान है कि अल्लाह ताला ने उनकी इस कोताही को माफ फरमा दिया। अब जिन लोगों को अल्लाह ताला ने माफ फरमा दिया, हम उन पर अपनी जबानें दराज करें और उनकी उन कोताहियों को इस अंदाज में बयान करें कि लगता है कि हम उनसे बड़े मुत्तकी और परहेजगार हैं और हम उनसे ज्यादा इस्लाम को समझने वाले हैं, हम उनसे ज्यादा इस्लाम के मानने वाले हैं, ऐसा लगता है। तो मेरे भाइयों, सहाबा के मकाम को कोई नहीं पहुंच सकता। उन हजरात से जो भी कोताहियां हों, पहले बद्र हैं, बद्र में जो सहाबा शरीक हुए और जिंदा रहे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सब के लिए फरमा दिया कि अब ये कुछ भी करें इनके लिए माफी है। अहले बद्र को आम माफी का ऐलान कर दिया, इनसे कोई कोताही हो, कोई गुनाह हो जाए, अल्लाह ने इनको माफ कर दिया, इन पर कोई पकड़ नहीं होगी। तो ये सहाबा इकराम की शान है। इसी तरह मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक मुकाम पर सूरह अहज़ाब में फरमाया वालमू अन्न फीकुम रसूलुल्लाह लव युतीउकुम फी कसीरिन मिनल अम्र लअनितुम वलाकिन्नल्लाह हब्बा इलैकुमुल ईमान वज़य्यनहु फी कुलूबिकुम وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ। اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور جان لو تم میں اللہ کے رسول موجود ہیں، اگر وہ تمہارا کہاں مان لیں تو بہت ساری پریشانیوں میں تم آ جاؤ گے، یعنی تمہارے ہر مشورے کو قبول کر لیں، तुम्हारी हर राय को अगर वो कबूल कर लें तो तुम बहुत सारी परेशानियों में आ जाओगे। लेकिन अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों में ईमान की मोहब्बत डाल दी है और उसे तुम्हारे लिए पुरकशिश बना दिया है, और अल्लाह ताला ने तुम्हारे दिलों में कुफ्र और फिस्क और गुनाह को नापसंदीदा बना दिया है। उलाइक हुमुर राशिदून, यही हैं वो लोग जो राह रास्त पर हैं। अल्लाह ने सहाबा को फरमाया उलाइक हुमुर राशिदून, कहीं फरमाया उलाइक हुमुल मुफ्लिहून, यही हैं वो लोग जो कामयाब हैं, कहीं फरमाया उलाइक हुमुल मुत्तकून, यही हैं वो लोग जो मुत्तकी और परहेजगार हैं। तो सहाबा इकराम की शान में कुरान मजीद में बेशुमार आयात हैं, सबको बयान करना खुतबे के इस मुख्तसर से वक्त में मुमकिन नहीं है। सूरह हदीद में अल्लाह ताला ने फरमाया, आयत नंबर 10 है, बहुत अहम आयत है, सहाबा के तबकात का जिक्र किया है। फरमाया ला यस्तवी मिनकुम मन अनफका मिन कब्लिल फतह वकातल उलाइक आदम दरजतम मिन अल्लजीना अनफकू मिन बाद वकातलू। वो लोग जो फतह मक्का से पहले ईमान लाए और अपने जान और माल से अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद किया, वो यकीनन वो लोग जो फतह के बाद ईमान लाए हैं और अपनी जान और माल से अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया है, बराबर नहीं है। यानी उनका मकाम बुलंद है
जो फतह मक्का से पहले मुसलमान हुए, जो फतह के बाद मुसलमान हुए हैं उनका मकाम और दर्जा उनसे कम है। लेकिन आयत के अगले हिस्से में फरमाया इस दर्जे का जिक्र करते हुए कि एक का दर्जा, एक ग्रोह का दर्जा ऊंचा है और दूसरे का उसके मुकाबले कम है। जो फतह से पहले ईमान ले आए और जो फतह के बाद ईमान लाए हैं, दोनों तबकात बराबर नहीं है। वकुल्लम वअदल्लाहु हुस्ना, लेकिन अल्लाह ताला ने हर एक से जन्नत का वादा किया है। इनमें मरातिब हैं, जाहिर है अशरे मुबशरा का मकाम, फिर उनसे पहले खुलफा राशिदीन का मकाम, अस्हाबे बद्र का मकाम, बैत रिजवान वालों का मकाम, उहुद वालों का मकाम, खंदक वालों का मकाम, फतह से पहले इस्लाम लाने वालों का मकाम, सबके मकाम अल्लाह ताला ने बयान किए। और फतह के बाद जो लोग ईमान लाए हैं उनको भी बयान किया। लेकिन फरमाया वकुल्लम वअदल्लाहु हुस्ना, अल्लाह ने हर एक से सबसे जन्नत का वादा किया है। यहाँ अल-हुस्ना जो लफ्ज आया है, मुफस्सरीन ने इससे मुराद जन्नत ली है। वकुल्लम वअदल्लाहु हुस्ना, अल्लाह ने हर एक से जन्नत का वादा किया है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम सहाबा को इस आयत में जन्नती करार दिया है। عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم رواه مسلم। حضرت عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خير الناس قرني, سب سے بہترین لوگ میرے زمانے کے لوگ ہیں, सबसे बेहतरीन लोग मेरे जमाने के लोग हैं। सुम्मल लवीन यलू नहुम, फिर उनके बाद वाले, सुम्मल लवीन यलू नहुम, फिर उनके बाद वाले। तीन जमाने ऐसे हैं जिनके लोगों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेहतरीन लोग करार दिया है, और इन तीन ही जमानों के लोग असलाफ़ उम्मत हैं। उन्हीं के मनहज व मसलक पर चलने में आफियत है, हिदायत है, और गुमराही से बचना और गुमराही से दूर रहने का सबब है। अल्लाह ताला ने फरमाया फ़इन आमनू बिमिथ्ली मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ, उन लोगों की तरह ईमान लाओ जैसे लोग ईमान लाए हैं। यानी सहाबा इकराम जिस तरह ईमान लाए हैं तुम भी उसी तरह ईमान लाओ। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا اصحابي لا تسبوا اصحابي فوالذي نفسي بيده لو ان احدكم انفق مثل احد ذهبا ما ادرك مد احدهم ولا نصيف رواه مسلم। حضرت ابو هريره رضي الله عنه بيان فرماتے ہیں कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे सहाबा को बुरा मत कहो, मेरे सहाबा को बुरा मत कहो, दो मरतबा फरमाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी बात को एक मरतबा भी फरमा दें तो उम्मत के लिए काफी है। इस हदीस में दो मरतबा फरमाया मेरे सहाबा को बुरा मत कहो। तुम में से कोई शख्स उहुद पहाड़ जितना सोना भी अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करेगा तो वो उनमें से किसी एक के दिए हुए एक मुद बल्कि उसके आधे के बराबर भी नहीं पा सकता। यानी किसी सहाबी ने बहुत मामूली सी चीज अल्लाह के रास्ते में कुर्बान की हो, अल्लाह के रास्ते में खर्च की हो, तो गैर सहाबी बहुत पहाड़ के बराबर सोना अल्लाह के रास्ते में खर्च कर दे तब भी सहाबी का थोड़ा सा दिया हुआ उस पर भारी है। यह है सहाबा इकराम का मकाम। अब इस हदीस के बारे में कुछ नासमझ और बेअक्ल लोग कहते हैं ये अधूरी हदीस है, ये हदीस अधूरी बयान करते हैं लोग। मेरे भाइयों मुकम्मल हदीस है, ये अधूरी नहीं है।
حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت خالد بن ولید کے درمیان کسی مسئلے پر تکرار ہو گئی. یہ حدیث بھی مسلم میں اس حدیث کے فوراً بعد ہے جو حدیث میں نے بیان کی, اور مسند احمد میں بھی امام احمد رحمہ اللہ نے اس کی تفصیل بیان کر دی ہے کہ کیا تکرار ہوئی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو حضرت خالد بن ولید سے فرمایا کہ لا تسبوا اصحابی, میرے صحابی کو برا مت کہو. تو یہ حضرت عبدالرحمن بن عوف کی خاص فضیلت اس حدیث میں ہے, لیکن یہ عام حدیث بھی ساری امت کے لوگوں کے لیے ہے. لا تسبوا اصحابی لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ کو برا بھلا مت کہو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, حضرت ابو بردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بہت اہم حدیث ہے صحیح مسلم میں 6466 نمبر پر, فرمایا النجوم امنت للسماء, یہ ستارے جو ہیں یہ امان ہیں آسمان کے لیے. فَإِذَا ذَهَبَتِ النُّجُومُ أَتَى السَّمَاءَ مَا تُوَدْ, جب یہ ستارے چلے جائیں گے ختم ہو جائیں گے تو آسمان پر وہ ساری آفات ٹوٹ پڑیں گی جن کو بیان کیا گیا, یعنی آسمان کو پھر باقی نہیں رہے گا. تو ستارے امان ہیں آسمان کے لیے. وَمَا أَمَنَةٌ لِأَصْحَابِي, اور میں اپنے بارے میں فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میں امان ہوں اپنے صحابہ کے لیے. فَإِذَا ذَهَبْتُ, جب میں چلا جاؤں گا یعنی اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا, انا اتا اصحابی ما یوعدون, تو میرے صحابہ پر وہ سب کچھ فتنے ٹوٹ پڑیں گے جن کے بارے میں ان کو بتایا گیا ہے. وَأَصْحَابِي أَمَنَةٌ لِأُمَّتِي, اور میرے صحابہ امان ہیں اس ساری امت کے لیے, ساری امت کے لیے امان ہیں. فَإِذَا ذَهَبَ أَصْحَابِي أَتَى أُمَّتِي مَا يُوعَدُونَ, جب میرے صحابہ بھی دنیا سے چلے جائیں گے تو میری امت پر وہ فتنے آئیں گے جن کے بارے میں ان کو بتا دیا گیا ہے. آپ دیکھ لیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد زکات نہ دینے والوں کا فتنہ آیا, مانعین زکات کہ ہم زکات نہیں دیں گے کچھ لوگوں نے کہا, ان سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جہاد کیا, کچھ لوگوں نے نبوت کے دعوے کیے, یہ فتنے آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد. اور صحابہ کرام کے زمانے میں بھی کچھ فتنے نمودار ہوئے. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت جب ہوئی تو اس نے فتنوں کا دروازہ کھول دیا, اور وہ فتنہ اتنا بڑھا کہ اسی فتنے کی زد میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, اسی فتنے کی زد میں حضرت حسن آئے, اور اسی فتنے کی زد میں حضرت حسین آئے رضوان اللہ علیہم اجمعین. اتنا بڑا فتنے کا دروازہ تھا, اور اس کا بانی کون تھا؟ علماء نے اس کا ذکر کیا ہے, شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے بھی تفصیل سے ذکر کیا ہے, اور دوسرے محققین نے بھی ذکر کیا ہے کہ وہ یمن کا ایک یہودی تھا جو بظاہر مسلمان ہو گیا تھا, جس کا نام عبداللہ بن سبا تھا. عبداللہ بن سبا یہودی نے مسلمان ہونے کا چولا پہن کر وہ فتنہ برپا کیا ہے کہ اس فتنے کی آگ برسہا برس تک سلگتی رہی, یہاں تک کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا قتل کیا. وہ اتنا بڑا گمراہ ہو گیا تھا کہ اس نے حضرت علی ہی کو الہ کہنا اللہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ آپ ہی الہ ہیں, تو انہوں نے جب یہ سنا تو قتل کر دیا اس کو. اس نے جو فتنہ برپا کیا تھا اس کی آگ آج تک امت میں موجود ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکرموا اصحابی
मेरे सहाबा का एहतराम करो। इमाम मालिक रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मन तनक्कसा अहदम मिन असहाबी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव काना फी कल्बिही अलैहिम गिल्लुन फलैस लहू हक्कुन फी फैइल मुस्लिमीन। इमाम मालिक रहमतुल्लाह मदीना के सबसे बड़े मुहद्दिस थे अपने जमाने के, इमाम दारुल हिजरा, फरमाते हैं कि किसी शख्स ने भी किसी सहाबी को तनकीद का निशाना बनाया, उनको बुरा भला कहा, या अपने दिल में उनकी तरफ से कोई बुग्ज व अदावत रखी, तो फरमाते हैं फलैस लहू हक्कुन फी फैइल मुस्लिमीन, मुसलमानों का जो हक माल फैल निकलता है, यानी वो माल जो किसी गजबे के बगैर माल गनीमत के अलावा हासिल होता है, उसमें जो मुसलमानों का हिस्सा निकलता है, ऐसा आदमी जो सहाबे कराम को बुरा भला कहता हो, वो अपने उस हक से महरूम हो जाता है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद इमाम खुमैदी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि लम नुअमर इल्ला बिल इस्तिगफार लहुम फमन सबहुम औ तनक्कसहुम औ अहदम मिनहुम वलैस अला सुन्ना वलैस लहू फी फैही हक्कुन। फरमाते हैं कि हमें सहाबा के हक में इस्तिगफार करने का हुक्म दिया गया है, लिहाजा जिसने सहाबे कराम को बुरा भला कहा और उनकी शान में गुस्ताखियां की, या किसी एक सहाबे के मुतालिक ऐसा किया, वो सुन्नत के रास्ते से हट गया है, वो सुन्नत के रास्ते पर नहीं है और उसका माले फैन कोई हक नहीं है। इसी तरह इमाम अहमद रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मन शतम अखाफ अलैहिल कुफ्र मिस्ल रफा रवाफिद व मन शतम अस्हाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला नअमनु अन यकून कद मरक अनिद्दीन। फरमाते हैं मुझे खौफ है उस आदमी के लिए जो सहाबे किराम की मुखालिफत करता है, उनको बुरा भला कहता है, कि वो कुफ्र तक पहुंच गया इस तरह रवाफिज कुफ्र तक पहुंच गए हैं, और जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्हाब को बुरा भला कहता है, वो इस तरह दीन से निकल गया जिस तरीके से कुफ्र और फिस्क करने वाले और निफाक के और खवारिज जिस तरह से दीन से निकल जाते हैं, इसी तरह से वो भी दीन से निकल गया। तो मेरे भाइयों, सहाबा इकराम की शान बहुत बड़ी है, अल्लाह ताला ने उनसे जन्नत का वादा किया हुआ है, वो सब के सब जन्नती हैं, ये हमारा अकीदा है। अल्लाह ताला हम सबको सहाबा इकराम के मनहज व मसलक पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और उन तमाम लोगों को अल्लाह हिदायत दे जो किसी भी एक सहाबी की शान में गुस्ताखी करते हैं और सहाबा किराम किराम पर ज़बान तान दराज करते हैं, अल्लाह उनको हिदायत अता फरमाए। अकूल कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन। अकूल कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहू काना गफ्फारा।